मोबाइल खराब होने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं रिपेयर कराने के लिए, एक सर्विस सेंटर, दूसरा हमारे लोकल दुकान। किस जगह से मोबाइल हमें रिपेयर कराना चाहिए आपको गजब की जानकारी दूंगा, बने रहे मेरे साथ में। ऐसा क्या होता है कि सर्विस सेंटर वाले जहाँ 500 रुपए लेते हैं उसी चीज के लोकल दुकान वाले 100 रुपए में कर देते हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, लोकल दुकान वाले उसके अंदर से कुछ ना कुछ निकाल लेते हैं और सर्विस सेंटर वाले ऐसा नहीं करते। दूसरी बात, ओरिजिनल चीज डालना। अगर आपने नोटिस किया होगा, अगर आप लोकल शॉप से कभी मोबाइल रिपेयर करा के लाते हो तो मोबाइल में प्रॉब्लम आने स्टार्ट हो जाती है, जैसे कि हीटिंग वगैरह, बैटरी का जल्दी डिस्चार्ज होना। इसका कारण यही होता है कि लोकल शॉप वाले फोन के अंदर से इनके पार्ट निकाल लेते हैं। को खुद को देखना आप अपना मोबाइल रिपेयर कहाँ कराते हैं। और ऐसी गजब की जानकारी के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक